फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है ये जो हॉट वाटर होता है ये कोल्ड वाटर से भी ज़्यादा तेज़ी से बर्फ़ हो जाता है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है ये कैमल जो होते हैं ना, इनके 3 आईलिड्स होते हैं जिनके थ्रू ये आराम से रेगिस्तान में जी सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, क्या आपको पता है ये कोका कोला जो होता है ये दिखने में काला होता है लेकिन असल में ये ग्रीन कलर का है। फैक्ट नंबर 4, ये चींटियाँ जो होता है ना ये 12 घंटे में सिर्फ 8 मिनट ही रेस्ट करते हैं हर दिन में। इससे तो आपको पता चल ही गया होगा कि चींटियाँ हमारे इंसान की तुलना में कितने मेहनती होते हैं। तो इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू।